नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube चैनल में। तो दोस्तों मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि कैसे आप Vivo Y31 5G फ़ोन के साउंड को इंक्रीज कर सकते हैं। यहाँ पे एक सेटिंग देख सकते हैं, मोनो ऑडियो। यह सेटिंग आपके फ़ोन में बंद होता है, इसको ऑन कर देंगे तो आपका साउंड 10 गुना इंक्रीज हो जाएगा। ऐसा और कुछ इंपॉर्टेंट सेटिंग बताऊँगा जिसको करने के बाद आप अपन Vivo Y31 5G फ़ोन की आवाज़ को बढ़ा सकते हैं। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ सेटिंग कहाँ पर मिलेगा। तो वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करने के बाद यदि आप Vivo Y31 5G फ़ोन के साउंड को इंक्रीज करना चाहते हैं तो चलिए इसके लिए आपको आना अपन फ़ोन के सेटिंग में आने के बाद जो इंपॉर्टेंट सेटिंग है वही बताऊंगा। पहले साउंड एंड वाइब्रेशन पर क्लिक करना है। यहाँ पर मीडिया वॉल्यूम को फुल कर लेना है, इससे भी साउंड बहुत ही इंक्रीज हो जाता है। अब आपको नीचे आना है, यहाँ पर ऑडियो बूस्टर का ऑप्शन मिलता है, इसको ऑन कर देना। इसको ऑन करने से आपका वॉल्यूम बहुत ही बूस्ट हो जाता है। तो इस सेटिंग को आपको डेफिनेटली कर देना है, यह भी बहुत इंपॉर्टेंट सेटिंग है। अब आपको बैक आना है, ऊपर सर्च करना है मोनो ऑडियो। आपको मोनो ऑडियो पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आने के बाद मोनो ऑडियो आपके फ़ोन में ऑफ होता है तो मोनो ऑडियो को ऑन कर देना है। इसको ऑन करते ही आपका वॉल्यूम बहुत ही बूस्ट हो जाता है। तो इस सेटिंग को आपको डेफिनेटली कर देना है। अब आपका आवाज़ बहुत ही इन्हांस हो जाएगा। तो इस सेटिंग को करने के बाद आपको बैक आना है। तीसरा मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग बताता हूँ। आपको नीचे आना है, अबाउट फ़ोन पर क्लिक करना है। उसके बाद नीचे यहाँ पर सॉफ्टवेयर इन्फॉर्मेशन पर क्लिक करना है। यहाँ पर बिल नंबर मिलेगा, इस पर 7 बार क्लिक करेंगे तो डेवलपर ऑप्शन इनेबल होगा। तो अब आपको बैक आना है। यहाँ पर आने के बाद आपको सिस्टम पर क्लिक करना है। उसके बाद डेवलपर ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर क्लिक कर देना है। तो दोस्तों अब आपको इसमें नीचे आना है। दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग बताने पर मैं आपको बता देता हूँ। यदि आप Vivo Y31 5G फ़ोन के अच्छे कवर बाय करना चाहते हैं तो व्यू प्रोडक्ट पर क्लिक करके बाय कर सकते हैं। तो चलिए अब आपको टॉपिक पर आते हैं। यहाँ पर आने के बाद आपको एक सेटिंग मिलता है, डिसेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम। यह बहुत इंपॉर्टेंट सेटिंग है। यह सेटिंग बंद होगा तो इसको ऑन कर देना। इस सेटिंग को ऑन कर देंगे तो आपका स्पीकर फटा हो चाहे साउंड से बिल्कुल आवाज़ नहीं आ रहा होगा, ठीक हो जाएगा। तो डिसेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम को ऑन करते ही आपका Vivo Y31 5G का आवाज़ बहुत ही इंक्रीज हो जाएगा। तो यही आपको कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स एंड ट्रिक का सेटिंग करना है, अब आपका आवाज़ ठीक हो जाएगा। तो इस तरह से आप Vivo Y31 5G फ़ोन की आवाज़ को बढ़ा सकते हैं। तो यदि आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करेगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।